हाय पिला माने वेलकम टू माय चैनल प्रज्ञा स्टडी जोन। पिला माने आज आमे पंचम श्रेणी रो 6 चैप्टर दी वाइज पैरट पाठर समस्त क्वेश्चन आंसर गुडी देखि नबा। देखो एठी लिखिछि लेट अस डिस्कस। नेक्स्ट देखो एक नंबर रे लिखिछि व्हेयर डिड द मर्चेंट लिव। बणिकटी केउठी रहउथिला। आंसर लिखि नबो द मर्चेंट लिव्ड इन ए क्वाइट विलेज। बणिकटी एक शांत ग्राम रे रहउथिला। नेक्स्ट देखो सेकंड नंबर व्हाट डिड ही कीप एज ए पेट। से कौन पोषा करी रखिथिला। आंसर लिखि नबो ही केप्ट ए ब्राइट एंड टॉक एक्टिव पैरट एज ए पेट। से बणिकटी निज पाखरे एक चतुर एवं कथा कुहा शुआटी को पोषा करी रखिथिला। बुझिलो। नेक्स्ट देखो 3 नंबर द पैरट प्लीज्ड द मर्चेंट विथ डेज। शुआटी बणिक को कहा द्वारा खुशी करुथिला। आंसर लिखि नबो पिला माने स्टोरीज एंड सॉन्ग्स। बुझिलो। ए दुईट जाक आंसर ठीक हबो। से गप एवं गीत माध्यम रे तार मालिक को खुशी कराउथिला। शुण पिला माने जो माने मो चैनल को नुआ करी आछंती सब्सक्राइब करी बेल आइकन को क्लिक कर नियंतु जहा द्वारा मोर समस्त वीडियो आपन पाखरे पहुंच पारिबो। नेक्स्ट देखो 4 नंबर वाज द पैरट हैप्पी इन द गोल्ड केज। सुना पंजरी रे सुआटी खुशी थिला कि। आंसर लिखिबो नो द पैरट वाज नॉट हैप्पी। डीप इनसाइड इट लॉन्गड फॉर द ओपन स्काइज एंड ग्रीन ट्रीज। आर अर्थ होची ना सुआटी सुना पंजरी मध्य खुशी नथिला कारण से मने मने भाबुथिला से खोला आकाश रे एवं गछलता रे उड़ी बुलिबो। बुझिलो। नेक्स्ट देखिबा 5 नंबर व्हाट डिड इट रियली वांट। एहा प्रकृत रे कोन चाहुथिला। आंसर लिखि नबो इट रियली वांटेड फ्रीडम टू फ्लाई इन द ओपन स्काई। सुआटी प्रकृत रे खोला आकाश रे उड़ी बुलिबा को चाहुथिला। नेक्स्ट देखो 6 नंबर द मर्चेंट हैड टू ट्रैवल फॉर एवे। व्हाट फॉर। बणिक को बहुत दूर को यात्रा करबा को पड़िला केउथि पई। आंसर लिखि नबो ही हैड टू ट्रैवल फॉर एवे फॉर बिजनेस। बणिकटी निजर व्यवसाय काम रे बहुत दूर देश को जीवा को पड़िथिला। नेक्स्ट देखिबा। नेक्स्ट देखो 7 नंबर द पैरट वाज फॉन्ड ऑफ डैश एंड डैश। शुआटी कौन खाइबा को अधिक पसंद करुथिला। आंसर लिखि नबो टेंडर फ्रूट्स एंड चिलीज। शुआटी कौनिया फल एवं मरीच खाइबा को पसंद करुथिला। डिड द मर्चेंट लेट द पैरट गो एवे। व्हाई। बणिकटी शुआटी को उड़ी जीवा को देला कि काहेकि। आंसर लिखि नबो नो ही डिड नॉट लेट इट गो। ही लव्ड द पैरट सो मच दैट ही कुड नॉट बियर टू लॉस इट एंड वांटेड टू कीप इट प्रोटेक्टेड नियर हिम। ना बणिकटी शुआटी को उड़ी जीवा को देला नहीं कारण से शुआ को बहुत भल पाउथिला एवं शुआ को हरेबार से दुख सह्य करि पारि नथांता तेणु से शुआ को निज पाखरे सुरक्षित रखिबा को चाहुथिला। नेक्स्ट 9 नंबर देखो हु सेंट ग्रीटिंग्स टू होम। किए कहा पाई शुभेच्छा पठाइथिला। आंसर लिखि नबो द केज्ड पैरट सेंट ग्रीटिंग्स टू इट्स फ्रेंड्स इन द जंगल। पंजरी मध्य बंदी होई रहिथिबा शुआटी जंगल रे रहिथिबा तार सांग मानक निकट को शुभेच्छा पठाइथिला। नेक्स्ट देखो 10 नंबर इफ यू वेर द मर्चेंट वुड यू लेट द पैरट फ्लाई एवे। जदि तुमे बणिक होइथांत तेबे तुमे शुआटी को उड़ी जीवा को देइथांत कि। आंसर यस बिकॉज ट्रू लव मीन्स रेस्पेक्टिंग द विशेस एंड हैप्पीनेस ऑफ अदर्स एंड फ्रीडम इज मोर इम्पोर्टाट देन लग्जरी और पर्सनल कंपनी। आर अर्थ होची जदि मो बणिक जगह थांती तार निश्चित भाव में शुआटी को उड़ी जीवा को देइथांती कारण सच्चा भल पाइबार अर्थ होची अन्यर इच्छा को सम्मान देबा ताको खुशी रखिबा एवं स्वाधीनता प्रदान करिबा। स्वाधीनता ही समस्तक ठारू अधिक गुरुत्वपूर्ण अटे। संपत्ति एवं व्यक्तिगत संपर्क ठारू मध्य फ्रीडम बा स्वाधीनता बहुत गुरुत्वपूर्ण अटे।
नेक्स्ट देखो 11 नंबर व्हिच पैरोट इन द स्टोरी वाज वाइज कहानी थिबा केउ शुआटी अधिक चतुर अटे ऑप्शन हे जब पिला माने बी ता पाखरे ठीक चिन्हटी मार दियो बोथ ऑफ द पैरोट्स बुझिलो चलो नेक्स्ट देखिबा देखो एठी लिखिछि पोस्टिंग एठी पिला माने तुम माने निजे ही पढ़ी नबो बुझिलो एटा पढ़िबा को देछि चलो हमें नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर गुडी को देखि नबा देख पिलाମାନେ ଏଠି ଲେଖିଲା ଲେଟ୍ ଅସ୍ ଲିସନ୍ ଆଣ୍ଡ ସ୍ପିକ୍ ଚାଲ ଶୁଣିବା ଏବଂ କଥା ହେବା ଏକ ନମ୍ବରରେ ଲେଖିଛି ଦେଖ ୟୋର ଟିଚର ୱିଲ୍ ରିଡ୍ ଦି ପାରାଗ୍ରାଫ ଗିଭେନ୍ ବିଲୋ ଲିସନ୍ କେୟାରଫୁଲି ସି ଅର୍ ହି ୱିଲ୍ ଆସ୍କ ୟୁ ସମ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ସ ଟ୍ରାଏ ଟୁ ଆନ୍ସର ଦେଖ ପାରାଗ୍ରାଫରେ ଲେଖିଛି ବାର୍ଡସ୍ ଆର୍ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ କ୍ରିଏଚର୍ସ ୱିଥ୍ ଫିଦର୍ସ ଆଣ୍ଡ ୱିଙ୍ଗସ୍ पक्षी गुड़िक बहुत सुंदर जीव अटंती सेमानंकर पक्षी एवं सेमानंकर पर डाना माध्यम से बहुत सुंदर देखा जाती ड्यू टू मेनी रिजन्स मेनी टाइप्स ऑफ बर्ड्स आर इन डेंजर किंतु अनेक कारण जो से विपदर सम्मुखीन होती टू सेव दीज बर्ड्स एंड देयर स्पेसीज बर्ड सैंक्चुअरीज हैव बीन बिल्ट सेमानंकु सुरक्षित रखापी एवं केते गुड़िए पक्षी अभयारण्य गुड़िक खोलगलानी देर आर मोर देन 72 बर्ड्स सैंक्चुअरी इन इंडिया वर्तमान आम भारत में 72टी पक्षी अभयारण्य तैयारी हो सारे दि वेदांतंगल बर्ड सैंक्चुअरी located in Tamil Nadu is the oldest bird sanctuary in India. तामिलनाडु रे अवस्थित गोटे पक्षी अभयारण्य जार नाम अटे वेदांतंगल से होछि आम भारतर सबुठारु पुराना पक्षी अभयारण्य मध्यरु गोटिए नेक्स्ट देख दी भरतपुर बर्ड सैंक्चुअरी लोकेटेड इन राजस्थान इज द ग्रेटेस्ट बर्ड सैंक्चुअरी इन आवर कंट्री भरतपुर पक्षी अभयारण्य जहाँकि राजस्थान अवस्थित से पक्षी अभयारण्यटी होछि आम भारतर आम देशर सबुठारु बड़ पक्षी अभयारण्य मध्यरु गोटिए नलबन बर्ड सैंक्चुअरी इन चिलिका लेक इन ओडिशा इज वेरी इंपोर्टेंट सैंक्चुअरी फॉर माइग्रेटरी बर्ड्स चिलिका ह्रद जहाँकि आमर ओडिशा अवस्थित नलबन पक्षी अभयारण्य सेठी अवस्थित से होछि बहुत गुरुत्वपूर्ण केउ मानक पई जो पक्षी माने गोटे स्थान रे रुहंती नाही ऋतु अनुसार स्थान बदलै थांती बुझिलो नेक्स्ट देखो बिटुआन लिखिला बर्ड सैंक्चुअरीज प्रोटेक्ट डेस इन डेंजर पक्षी अभयारण्य विपद रे थिबा डेस को सुरक्षा दिए आंसर लिखिनब बर्ड्स एंड देयर स्पेसीज नेक्स्ट देखो बिट 2 इंडिया हैज अबाउट डेस नंबर ऑफ बर्ड सैंक्चुअरीज भारत में प्राय डेस संख्यक पक्षी अभयारण्य रही आंसर लिखिनब 72 बिट 3 देख लिखी नेम राइट इन दी बॉक्स देख आम ए नंबर लिखी दी ओल्डेस्ट बर्ड सैंक्चुअरी इन इंडिया भारतर सबुठारु पुराना पक्षी अभयारण्य ता नाम होची वेदांतंगल बर्ड सैंक्चुअरी नेक्स्ट देख बी नंबर लिखी दी बर्ड सैंक्चुअरी इन इंडिया भारतर सबुठारु बड़ पक्षी अभयारण्यर नाम लिखि नंबर डेस रे भरतपुर बर्ड सैंक्चुअरी नेक्स्ट देख ऑप्शन सी राम लिखी दी फेमस बर्ड सैंक्चुअरी इन ओडिशा ओडिशार प्रसिद्ध पक्षी अभयारण्य केउंटी आंसर लिखि नब पिला माने नलबण बर्ड सैंक्चुअरी नेक्स्ट देख एठी देख 2 नंबर लिखी लिसन एंड रिपीट पिला माने एठी जहाँ मध्य किसी लिखी एगुड़िक तुम मानक पई तुम निजे एगुड़िक पढ़ी नब बुझिलो चलो आम नेक्स्ट देखिबा देख पिला माने एठी 3 नंबर लिखी लुक एट दी पिक्चर्स बिलो देयर आर 2 बर्ड्स Which bird would you want to be and why? Share your views with the class. देख पिला माने एठी दुईटी पक्षी अछि गोटिए पक्षी पंजरी मध्यरे बंदी होई रहिछि एवं अन्य पक्षीटी स्वाधीन भावरे मुक्त आकाश रे उड़ी बुलुछि तुमे एई दुईटी पक्षी मानक मध्यरु को पक्षीटी हेबाकू इच्छा प्रकाश करिबो बोली
क्वेश्चन रे पचारछि तुमे निश्चित भाव में मुक्त आकाश रे उड़ुथिबा पक्षी हेबाकु चाहिबो तेणु उत्तर लिखि नबो I would want to be the flying parrot. A bird in a cage is safe, but it is not happy. Freedom is very special. I want to see the green trees and the blue sky. I love to fly. बुझिल एतिकी लिखि नब नेक्स्ट देख एठी लिखिला लेट अस रीड चलो पढ़िबा 1 नंबर लिखिला रीड द स्टोरी एंड टिक इन द बॉक्स फॉर द राइट सेंटेंसेस and cross for the wrong sentences. ठीक उत्तर पाखे ठीक चिन्ह देबा भूल उत्तर पाखे भूल चिन्ह देबा. The rich merchant kept the parrot in a iron cage. धनी बणिकटी शुआकू गोटे लुहा पंजरी मध्य रखिथिला कि आंसर हेजबो पिला माने भूल काहे ना से सुना पंजरी मध्य रखिथिला. नेक्स्ट देख बेटी 2 द पैरट वाज नॉट हैप्पी इन द केज. पंजरी मध्य रे पक्षीटी खुशी नथिला आंसर टी पिला माने हेजबो ठीक कारण से खुशी ही नथिला. नेक्स्ट देख बेटी 3 द पैरट सेंड गिफ्ट्स फॉर अदर पैरट्स. शुआटी तार अन्य सांग मानक पाखकू उपहार पठाइथिला कि आंसर हेजबो पिला माने भूल कारण से शुभेच्छा पठाइथिला. नेक्स्ट देख बेटी 4 The parrot in the forest fell to the ground and dead. जंगल रे थिबा सुआटी गछरु पड़ीगला एवं मरीगला. आर आंसर टी हेजो पिला माने ठीक काहेकि ना से देखे देला जे कि से सुआटी किपरि मुक्त हबो. नेक्स्ट देखो बिट 5 The parrot in the forest was wiser than the parrot in the cage. एठी पचारला बणरे थिबा शुआटी बंदी होई रहिथिबा शुआ ठारू अधिक चतुर थिला. आंसर हेजो पिला माने भूल काहे ना दुई जन जाक शुआ चतुर थिले. नेक्स्ट देखो बिट 6 द मर्चेंट लुक्ड आफ्टर द पैरट वेल. बणिकटी शुआटी भल अछि कि नाही देखिला आंसर टी हेजो पिला माने ठीक हाँ सीए देखिथिला तेणु एठी ठीक चिन्हटीए मारदेबो. नेक्स्ट देखो बिट 7 द मर्चेंट पुट द वार्म बॉडी ऑफ द पैरट ऑन ए चेयर. बणिकटी शुआर गरम शरीर को आनी चेयर ऊपर रखिथिला कि आंसर हेजबो भूल कारण से झरकार पिंडा ऊपर आनिकी रखिथिला. देख पिला माने एठी नेक्स्ट 2 नंबर लिखिला मैच द कैरेक्टर्स हु इन कॉलम ए with their statements what given in column B. देख पिला माने एठी हमर कॉलम ए रे लिखिछि कैरेक्टर लिखिछि हु सेड किए कहछंती. नेक्स्ट देख बी कॉलम रे हमरा लिखिछि स्टेटमेंट्स व्हाट कोन कहछंती. देखो एठी लिखिला मर्चेंट बोली लिखिछि कॉलम ए तळे. देख एठी की पिला माने मर्चेंट कोन कोन कहछि ताको हम 11 टाणी की जोड़ी नबा. मर्चेंट कोन कोन कहछंती डायलॉग गुडी को देख यू आर वेरी डियर टू मी. नेक्स्ट आउटे कथा कहछंती इट इज सेंड ग्रीटिंग्स फॉर यू ऑल सेठी 11 टाणी जोड़िबो. ता पर देख पिला माने आउटे कथा कहछंती लास्ट को 11 टाणी जोड़ी नबो आई कैन नॉट बियर टू लेट यू गो अवे. नेक्स्ट देख एठी लिखिला सेकेंड रे द पैरट इन द केज. एठी कहिछि बंदी होई रहिथिबा पंजरे र शुआटी कोन कहिछि एठी 11 टाणी जोड़ नबो वांट टू टेस्ट द जॉय ऑफ फ्लाइंग इन द स्काई. नेक्स्ट देख आ कोन कहिछि तापर लिखि नबो माय फ्रेंड शोड मी हाउ आई वुड एस्केप. एठी की 11 टाणी की जोड़ी नबो. चलो नेक्स्ट देखिबा. नेक्स्ट देखो पिला माने 3 नंबर लिखिला रीड द टेक्स्ट अगेन. यू कैन फाइंड 4 पिक्चर्स गिवन फॉर 4 सिचुएशंस. द सिचुएशंस आर गिवन बिलो इन ए टेबल. राइट द पिक्चर नंबर इन द ब्लैंक बॉक्सेस. देख पिला माने एठी सिचुएशंस गुड़िक आम बॉक्स रे लिखि देछि. नेक्स्ट देख लिखिछि पिक्चर नंबर से को पिक्चर अछि ताहाको लिखिबाको देछि. देख हमको फास्ट पचारला one parrot dropped like a stone from the tree and fell on the ground. एडा पिला माने केते नंबर पिक्चर अछि एठी पिक्चर नंबर लिखि नबो 1 बोली एठी लिखि नबो. नेक्स्ट देखो सेकंड रे पचारछि द मर्चेंट सेड टू द पैरट
that he could not bear to let him go away। ଏଇଠି ପିଲାମାନେ ଏଠି ପିକ୍ଚର ନମ୍ବର ସେକେଣ୍ଡ ବୋଲି ଲେଖିନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଏଠି the parrot became free and flew in the sky happily। এইটা ପିଲାମାନେ ପିକ୍ଚର ନମ୍ବର 3 ଲେଖିନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଲେଖିଛି the merchant asked the parrot what he should bring for him। ଏଇଠି ପିଲାମାନେ ପିକ୍ଚର ନମ୍ବର 4 ବୋଲି ଏଠି ଲେଖିନେବ। ଦେଖ ଏଠି ଲେଖିଲା let us write। ଚାଲ ଲେଖିବା 1 ନମ୍ବରରେ ଲେଖିଛି here are some groups of words from the story the wise parrot but they are not in correct order। arrange them as you see them in the story। write the serial number in the box। ଦେଖ ଆମେ ସଜେଇକି ଲେଖିନେବା। ଫାଷ୍ଟ ଲେଖିବା parrot in a golden cage। ଏଇଟା ପିଲାମାନେ 1 ନମ୍ବର ଲେଖିନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ସେକେଣ୍ଡ ନମ୍ବର ଏଠି not happy। ଏଇଟାକୁ ସେକେଣ୍ଡ ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନେବ। ଥାର୍ଡ଼ରେ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଲେଖିନେବ greetings to his friends। ଏଇଠି ପିଲାମାନେ ଆମର ଥାର୍ଡ଼ ନମ୍ବର ହେଇଯିବ। ତାପରେ ଦେଖ ଏଠି ଲେଖିଛି one parrot fell to the ground। এইটা ପିଲାମାନେ ଆମର 4 ନମ୍ବର ହେଇଯିବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ pet parrot got the sad news। ଏଇଠି ପିଲାମାନେ 5 ନମ୍ବର ହେବ। ଏ ବକ୍ସରେ 5 ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ heard the message। এইটা ପିଲାମାନେ ଆମର 6 ନମ୍ବର ହେଇଯିବ। ଏଠି 6 ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ fell to flower of the cage। এইଠି ପିଲାମାନେ 7 ନମ୍ବର ହେଇଯିବ। ଏ ବକ୍ସରେ 7 ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ seemed dead। এইଠି ପିଲାମାନେ 8 ନମ୍ବର ହେବ। ବକ୍ସରେ 8 ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନିଅ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ put the body of the bird on the window sill। এইଠି ପିଲାମାନେ 9 ନମ୍ବର ହେଇଯିବ। ତେଣୁ ଏ ବକ୍ସରେ 9 ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନିଅ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ flew up into the sky। এইটা ପିଲାମାନେ 10 ନମ୍ବର ହେବ। ତେଣୁ ବକ୍ସରେ 10 ନମ୍ବର ବୋଲି ଲେଖିନିଅ। ଚାଲ ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା। ଦେଖ ଏଠି 2 ନମ୍ବରରେ ଲେଖିଛି match the word groups under A with the word under B correctly। ଦେଖ ଏଠି କଲମ A ଏଠି କଲମ B ବୋଲି ଲେଖିଛି। ଦେଖ କଲମ A ରେ ଲେଖିଛି a flight of। ଆର ଆନ୍ସରଟିକୁ ଗାରଟାଣି ଯୋଡ଼ି ନେବ parrots। ବୁଝିଲ parrots ପାଖକୁ ଗାରଟାଣି ଯୋଡ଼ି ନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଲେଖିଛି ଏ ପେକ୍ ଅଫ୍। এইটা ପିଲାମାନେ ୱବ୍ସ ପାଖକୁ ଗାରଟା ଆଣିକି ଯୋଡ଼ି ନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଲେଖିଛି ଏ ବକେଟ୍ ଅଫ୍। এইটা ପିଲାମାନେ ଫ୍ଲାୱାର୍ସ ପାଖକୁ ଗାରଟା ଆଣିକି ଯୋଡ଼ି ନେବ। ହେଇଯିବ ଏ ବକେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲାୱାର୍ସ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଲେଖିଛି ଏନ୍ ଆର୍ମି ଅଫ୍। এইটা ପିଲାମାନେ ଆନ୍ସର ଲେଖି ନେବ ଆଣ୍ଟସ୍। ଆଣ୍ଟସ୍ ପାଖକୁ ଗାରଟା ଆଣି ଯୋଡ଼ି ନିଅ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଲେଖିଛି ଏ ଫକ୍ ଅଫ୍। ଆର ଆନ୍ସରଟି ହେଇଯିବ ପିଲାମାନେ ସିପ୍। ସିପ୍ ପାଖକୁ ଗାରଟା ଆଣିକି ଯୋଡ଼ି ନେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଲେଖିଛି ଏ ବଞ୍ଚ ଅଫ୍। এইটা ପିଲାମାନେ କିସ୍ ପାଖକୁ ଗାରଟା ଆଣିକି ଯୋଡ଼ି ନେବ। ଦେଖ ନେକ୍ସଟ ଏ ସ୍ୱାର୍ମ ଅଫ୍। এইটি ପିଲାମାନେ ହେଇଯିବ ଆନ୍ସର ଆର 20। ତେଣୁ 20 ପାଖକୁ ଗାରଟା ଆଣିକି ଯୋଡ଼ି ନିଅ। ବୁଝିଲ ଚାଲ ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା। ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଏଠି 3 ନମ୍ବର ଲେଖିଛି ବାର୍ଡସ୍ ଫ୍ଲାଏ। ଫ୍ଲାଏ ତଳେ ଦେଖ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଦେଇଛି। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ନିଖିଲ ଫ୍ଲିଉ ହିଜ୍ କାଇଟ୍ସ। ଏଠି ଫ୍ଲିଉ ତଳେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଦେଇଛି। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଦି ପ୍ୟାରୋଟ୍ ହେଜ୍ ଫ୍ଲୋନ୍ ଏୱେ। ଏଠି ଫ୍ଲୋନ୍ ତଳେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଦେଇଛି। ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଏଇଠି ଆମର 3ଟି ଭର୍ବ ହେବ। ଭର୍ବ ନମ୍ବର 1, ଭର୍ବ ନମ୍ବର 2, ଭର୍ବ ନମ୍ବର ହେବ 3। ଫ୍ଲାଏ ଫ୍ଲିଉ ଫ୍ଲୋନ୍। ବୁଝିଲ ନେକ୍ସଟ ଦେଖ 1 ନମ୍ବର ଲେଖିଲା ଆଇ ହେଭ୍ ଡେସ୍ ବ୍ରାକେଟ୍ ଲେଖିଛି ଫିନିଶ୍ ମାଇ ହୋମୱାର୍କ। ତେଣୁ ଫିନିଶ୍ ବଦଳରେ ତୁମେ ଏଠି ଲେଖିଦେବ ଫିନିଶ୍ଡ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ B2ରେ ଲେଖିଲା ମାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ହେଜ୍ ଡେସ୍। ଏଠି ଦେଖ ଲେଖିଛି ସେଣ୍ଡ ମି ଏ ଗିଫ୍ଟ। ଆନ୍ସର ଲେଖିନେବ ସେଣ୍ଟ। ତାପରେ ଦେଖ B3 ଲେଖିଛି ଆଇ ହ୍ୟାଭ୍ ଡେସ୍ ବ୍ରାକେଟ୍ ଲେଖିଛି ଟେଷ୍ଟ ହନି। ଆନ୍ସର ଲେଖିନେବ ପିଲାମାନେ ଟେଷ୍ଟଡ। ବୁଝିଲ ନେକ୍ସଟ ଦେଖ B4 ଆଦିତ୍ୟ ହେଜ୍ ଡେସ୍। ଏଠି ଦେଖ ଲେଖିଛି ରାଇଟ୍ ଏ ଲେଟର ଟୁ ହିଜ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ। ରାଇଟ୍ ବଦଳରେ ତୁମେ ଏଠି ଲେଖିନେବ ରାଇଟେନ୍। ବୁଝିଲ ନେକ୍ସଟ ଦେଖ B5
ମିଷ୍ଟର ମହାନ୍ତି ହେଜ୍ ଡେଜ୍ ଟିଚ୍ ଅଜ୍ ଇଂଲିଶ। ଟିଚ୍ର ଆଉ ଗୋଟେ ଫର୍ମ ହେଇଯିବ କ'ଣ ଟଟ୍, ତେଣୁ ଏଠି ଲେଖି ନେବ ଟଟ୍। ବିଟ୍ 6 ନମ୍ବର ଦେଖ, ମାଇ ଫାଦର ହେଜ୍ ଡେସ୍ ବାଏ ଏ ପେନ୍ ଫର୍ ମି। ଏଠି ଦେଖ ବାଇ ବଦଳରେ ଲେଖି ନେବ ବଟ୍। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ବିଟ୍ 7, वी हैव डैश ब्रैकेट लिखी प्ले क्रिकेट। एठी पिला माने प्ले जगह लिखि नब प्लेड। बुझिलो, चलो नेक्स्ट देखिबा। देखो पिले 4 नंबर, द फॉलोइंग वर्ड्स हैव बीन अरेंज्ड इनटू सेंटेंसेस, चूज द करेक्ट ऑप्शन एंड पुट ए टिक मार्क। देखो असजड़ी शब्द गुड़ देछि, हम सजड़ी लिखिबा। हंट्स नाइट दी साइलेंटली टाइगर एंड एट। एटा पिला माने हम सजेकी लिखिबा। देखो प्रथम हम कौन लिखि नबा दी, तापर लिखि नबा टाइगर, तापर लिखि नबा हंट्स, तापर साइलेंटली एट नाइट। बुझिलो, एटा ठीक आंसर हे जिवो, तेणु ए नंबर हमर हे जिवो ठीक आंसर। ता पाखरे गोटे टिक चिन्हटी दे दियो। नेक्स्ट देखिबा बिट 2। देखो एठी लिखिला एलिफेंट्स इन फॉरेस्ट लिव लार्ज ग्रुप्स इन। एठी पिला माने आमे सजटिक लिखि नबा। देखो एठी तीनोटी ऑप्शन देछि, तीनोटी जाक ऑप्शन मध्यरु हमर ऑप्शन सी टा ठीक आंसर हे जिवो। देखो सी ऑप्शन टा हमर ठीक हबो। देखो एठी सजड़ी लिखि देछि एलिफेंट्स इन लिव इन लार्ज ग्रुप्स इन फॉरेस्ट, तेणु एटा ठीक आंसर हे जिवो। नेक्स्ट देखो बिट 3। एठी लिखिछि वेब ए स्पाइडर केयरफुली इट्स वेब्स। देखो एठी मध्य हमर तीनोटी ऑप्शन दे देछि पिला माने, आको आमे सजड़ी के लिखि नबा। आंसर टी हे जिवो ऑप्शन ए। देखो एठी लिखिछि ए स्पाइडर केयरफुली वेब्स इट्स वेब, तेणु एठी टिक चिन्हटी ए मार दियो। नेक्स्ट देखो बिट 4 लिखिछि क्रोकोडाइल वेट्स द साइलेंटली रिवर बैंक द नियर। एटा को पिला माने आमे सजेकी लिखि नबा। देखो तीनोटी ऑप्शन देछि, एठी देखो हमर ऑप्शन सी टा ठीक आंसर हे जिवो। द क्रोकोडाइल वेट्स साइलेंटली नियर द रिवर बैंक। एठी पिला माने ठीक चिन्हटी ए दे दियो। देखो बिट 5 ए स्विम्स टर्टल स्लोली इन ओशियन दी। एठी पिला माने देखो तीनोटी ऑप्शन दे देछि, ए तीनोटी ऑप्शन मानक मध्यरु हमर ऑप्शन एटा ठीक आंसर हे जिवो। देखो एठी से सजेकी लिखि नेछि, एठी टिक चिन्ह मार दियो। ए टर्टल स्विम्स स्लोली इन दी ओशन। बुझिलो, चलो नेक्स्ट देखिबा 5 नंबर, राइट आंसर्स टू द फॉलोइंग क्वेश्चंस इज इन ए शॉर्ट सेंटेंस और टू। देखो एठी बिट 1 लिखिछि व्हाट वाज द पैरोट लाइक। सुवाटी किपरि थिला। आंसर एठी लिखि नबो द पैरोट वाज ब्राइट एंड टॉक एक्टिव। इट हैड ब्यूटीफुल ग्रीन विंग्स एंड लिव्ड इन ए गोल्डन केज। शुआटी चतुर एवं कथा कुहा थिला। तार गोटे सुंदर डेणा एवं से गोटे सुनार पंजरी मध्यरे रहुथिला। नेक्स्ट देखिबा चलो बिट 2। व्हाट डिड द पैरोट डू टू मेक इट्स मास्टर हैप्पी। शुआटी तार मालिक को खुशी करबा पई कोन करूथिला। आंसर लिखि नबो पिला माने द पैरोट टोल्ड मेनी स्टोरीज एंड सांग सॉन्ग्स टू हैप्पी इट्स मास्टर। शुआटी तार मालिक को खुशी करबा पई विभिन्न प्रकार गप एवं गीत गायकी सुनाउथिला। नेक्स्ट देखो बिट 3। व्हाट डिड द मर्चेंट गिव द पैरोट टू इट। बणिकटी शुआटी को कौन खाइबा पई देउथिला। आंसर लिखि नबो द मर्चेंट गेव द पैरोट टेंडर फ्रूट्स एंड चिलीज टू इट। बणिकटी शुआटी को कौलिया फल एवं मरीच खाइबा को देउथिला। नेक्स्ट देखिबा बिट 4। हु डिड द मर्चेंट सी इन द फॉरेस्ट। बणिकटी जंगल रे कौन देखिला। आंसर लिखि नबो द मर्चेंट सॉ ए लार्ज ग्रुप ऑफ पैरोट्स फ्लाइंग फ्रीली इन द फॉरेस्ट। बणिकटी जंगल रे केते गुड़िए शुआ दल बांधी आकाश रे मुक्त भाव रे उड़ुथिबार दृश्य देखिला। नेक्स्ट देखिबा बिट 5। हु हेल्पड द पैरोट टू बी
फ्री फ्रॉम दी केज। शुआटी को पंजरी मध्यरु मुक्त करिबारे किए साहाय्य करथिला? आंसर लिखि नब। दी पैरोट इन दी फॉरेस्ट हेल्प्ड इट बाय शोइंग ए क्लेवर वे टू एस्केप। दी मर्चेंट आल्सो हेल्प्ड बाय प्लेसिंग दी पैरोट ऑन दी विंडो सिल। जंगल रे थिबा शुआटी ताको देखै देइथिला जे से किपरि चतुरता भाबरे पंजरीरु मुक्त होई परिबो एवं बणिकटी ताको झरका पाखरे नै रखिबा द्वारा ताको बहुत बड़ साहाय्य मिल जाइथिला, जहा द्वारा कि शुआटी झरका पाखरु मुक्त आकाश को उड़ी जाई पारिथिला। देख पिले एठी लिखिछि लेट अस डू। पिला माने ए सब तुमर काम हटे, ए सब तुम माने निजे ही कर नबो। एटा अधिक इम्पोर्टेंट नुहे पिला माने, तेणु तुम ए गुड को लिखिले चलिला, न लिखिले मध्य चलिबो। नेक्स्ट देखिबा चलो। देख पिला माने ए गुड को मध्य तुम माने निजे ही करबो। एटा स्टूडेंट्स वर्क हटे, बुझिलो। स्टूडेंट्स एक्टिविटी तुम माने निजे ही करि नबो। चलो आमे नेक्स्ट देखिबा। देख पिला माने रिडल लिखिछि। रिडल अर्थ होछि पिला माने ढग। देखो एठी लिखिला व्हाट ऑलवेज रन्स। एहा कोन जहा सब बेले दौड़े, बट नेवर वॉक्स, किंतु केबे चाली न थाए। ऑब्टेन मर्मर्स बट नेवर टॉक्स। सब बेले गुण गुण होई थाए, किंतु केबे मध्य कथा कहि न थाए। हेज ए बेड बट नेवर स्लीप। तार शଯ୍या अछि, किंतु से केबे सुए नहीं। हेज ए माउथ बट नेवर इट्स। तार पाटी अछि, किंतु से केबे खाई न थाए। व्हाट इज इट। से कौन अटे? आंसर लिखि नब पिला माने रिभर। बुझिलो। RIVER रिभर अर्थ नदी। नदी सब बेले दौड़ी थाए, किंतु से केबे चाली न थाए। सब बेले प्रायतः गुण गुण शब्द करिथाए, किंतु केबे कथा कहि न थाए। तार शर्या अछि जे कि हम माटी माँ, किंतु से केबे सोई न थाए। तार पाटी अछि, कुळु कुळु शब्द करी चाली थाए, किंतु से केबे खाई न थाए। तेणु तार आंसरटी हे जिवो रिभर। देख पिले एठी दी वाइज पैरट पाठर समस्त क्वेश्चन आंसर गुड़िक शेष हो जाइछि। पिला माने वीडियोटी किपर लागिला मते कमेंट करी जणा नेबे। जदि भल लागिछि ताहा लाइक कर नेबे। आपण समस्त सांगमान पाखकु शेयर कर नेबे। सब्सक्राइब करी बेल आइकन टी को क्लिक कर नेबे। थैंक यू फॉर वाचिंग पिला माने।